हेलो फ्रेंड्स, ये ओला स्कूटी है। इसका टायर ख़राब हो गया है। इसमें कम से कम 30 पंचर हो गया है, इसलिए ये टायर ख़राब हो गया है। 17,000 किलोमीटर चल चुका है। ओला शोरूम में बोले टायर खोलना है तो वो बोले 700 रुपये लगेगा, मगर वो सिर्फ टायर खोल के दे देगा, फिटिंग कहीं और से करवाना पड़ेगा। तो ओला शोरूम ना जाएं, किसी गैरेज वाले के पास चल जाएं, वो 200 रुपये लेगा, वो सही कर देगा, टायर चेंज कर देगा। आप देख लीजिए किस तरह खुल रहा है, फुल वीडियो है। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। ओला शोरूम वाला बोला है पूरा हाफ मोटर निकाल के दे देगा आपको, टायर समेत। आप कहीं दुकान पे जाके निकलवा के ले आइएगा। उसी का वो 700 रुपया मांग रहा था। यहाँ पे 200 रुपये में पूरा टायर खोल के आपको कर देगा कंप्लीट। देख लीजिए, टायर अपोलो का लगाए हैं, 90-90-12, 1400 रुपये लिया है टायर का। बढ़िया क्वालिटी का टायर है, 3 साल का वारंटी दिया है। कोई भी केबल खोलने का ज़रूरत नहीं है हाफ मोटर का, बस सामने में ही रख के आराम से टायर खोल के फिटिंग हो जाएगा। ये शॉर्ट वीडियो है, फुल वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, फुल वीडियो आप देख सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें। ये फाइनली गाड़ी हमारा रेडी हो रहा है। यू बोल्ट लगा देना है बढ़िया से। ये मेन नट बोल्ट टाइट कर रहा है अभी। ये फाइनली ओके हो गया गाड़ी। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें।